आज हम अल्फ़ाबेट का सेकंड लेटर बी सीखेंगे। बी साउंड करता है ब। कैपिटल लेटर्स की जब हम बात करें तो 4 लाइनर पेज पे फर्स्ट 3 लाइंस में हम पहले 1 लिखते हैं। 1 के साथ हम एक छोटा सेमी सर्कल बनाते हैं और फिर इस तरह से दूसरा सेमी सर्कल। दिस इज द शेप ऑफ कैपिटल बी। बी बी साउंड करता है ब। ब बी साउंड करता है ब। स्मॉल लेटर में जब हम बी लिखेंगे तो हम कैसे लिखेंगे? 1 बनाएंगे, 1 बना के एक स्ट्रेट 1 बनाएं। स्ट्रेट 1 बनाने के बाद हम उसके साथ एक सर्कल को अटैच कर देंगे नीचे की तरफ। तो ये हमारा होगा स्मॉल लेटर्स का बी। बी साउंड करेगा ब। ब। अब बी से देखें, बी के साउंड के साथ कौन कौन से वर्ड्स बनते हैं? बेड, ब बेड, ब बर्ड, बर्ड, ब बेंच। अब मज़ीद हरूफ हम बनाएं तो हम देखेंगे कि बी से और क्या क्या बनता है। ब ए ड बेड, ब ए ग बैग, ब ए बैट, ब बैड, ब बैग, ब बैट। बी साउंड करता है बेड, बेड, बैग, बैट। आप भी बार बार कैपिटल लेटर्स बी और स्मॉल लेटर्स में बी लिखने की प्रैक्टिस करें और उनके साथ हरूफ बनाने की कोशिश करें। लाइक एंड शेयर आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अल्लाह हाफिज़।